के प्रति और उनकी श्रद्धा और भाव देखो भाई, महादेव का आशीर्वाद लेते हैं और ऊपर फूल भी लगा हुआ है। पर आके मन को बहुत ही सुकून और शांति प्राप्त होती है। ओम नमः शिवाय। हालांकि रास्ता बहुत ही दुर्गम है और लगभग 2 किलोमीटर का रास्ता तो इतना दुर्गम है कि पत्थरों के पीछे होते हुए आना पड़ता है। ओम ओम नमः शिवाय।